चाइना की गड्डी ये गड्डी लैके महीने के तकरीबन कितने पैसे कमा रहे हो सो? रूटीन गाड़ी ठीक मजदूरी करे बंदा मजदूरी कराना लावे। पिछले महीने ने बचो 2,60,000 रुपए। नया करो जी, मजाक तो लाओ, काफ़ी गाड़ी में पड़ी है अभी भी। अच्छा अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक हो? मैं थोड़ा बिरा इमरान खान तो सवेरे पे मेरा यूट्यूब चैनल इमरान मानो। उम्मीद करे सारे बिरा ठीक हो। सो जनाब अल्लाह पाक तुम खुश रखे। जिवें कि तुहानूं पता है कि मैं रोज़ नई नई वीडियो लैके हाज़र हां। अज इस तरह एक छोटी जी वीडियो नाल हाज़र हां बिरां दी खिदमत है। तो अज इतने सवात आए हम तो वापसी मैं वेख क्यामत आम तो गड्डी खलोते मास्टर 3300 इन्हें बाडी रखी हुई है। तो इन्होंने को मालूमात लसा ये सवात वाली साइड पर चलते हैं, एक केश लोड करें तो मास्टर 3300 गड्डी कैसी है। या कि मेरे बिरा की फरमाइश आई है कि 3900 की वीडियो बनाओ, वो तो मैंने मिली कोई नहीं, चलो 3300 है। बाकी यदि मालूमात लैके बिरा नाल शेयर कर सा तो उम्मीद कर सा वीडियो साइड तुम जरूर पसंद आ, कोई ना कोई फायदा तो लाजमी हासिल। तो मेरी वही छोटी जी एक रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दे ताकि जी मेरी आने वाली वीडियो वो तक बासानी पहुँच रहे तो हौसला अफजाई भी हो। चलो उस्ताद नाल गपशप करें। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? ठीक हो? ये शुक्र है अल्लाह का खैरियत। सर जी क्या नाम है अपना? सफ़ीर अहमद। सफ़ीर अहमद माशाल्लाह। सर जी केड़ी जगह तो? सरफत जंग तो। वाह जी वाह, फतेह जंग वात है पिंडी के नाल ही है जी जी ज़बरदस्त। तो सही गड्डी अपनी ने ड्राइवरी कर रहे हो? जी अपनी है। अच्छा कितने अरसे तो अपनी गड्डी? तकरीबन 1.5 साल तो। अच्छा माशाल्लाह। पहले कोई और गड्डी आई? इस तो पहले एफ भी है। अच्छा हाँ एफ बी गड्डी क्यों बेची नहीं? तो ज़बरदस्त बस वो कोई रिश्तेदारी वाला चक्कर है, आस से भेज देती है। अच्छा यानी कि भईवाली आई पार्टनर? हाँ भाई वाली पार्टनरशिप है। अच्छा वो कितना अरसा चलाई ने? तकरीबन 2 साल। अच्छा वो केड़ी एरिया से चलाई इधर? ओ सिंध चल रही है बाकी। अच्छा टोटल तो अरसा कितना हो गया ड्राइवरी कर रहे हो? कम से कम 14 साल होने वाला है। अच्छा बात माशाल्लाह काफ़ी अरसा हो गया ने। पहले प्राइवेट ड्राइवरी कर रहे हो? प्राइवेट ड्राइवरी करते रहे हैं। पहले केड़ी केड़ी गड्डी चलाई ने? पहले ट्राला चलाया, अच्छा यानी कि 8J हो गई, 411 हो गई, फा हो गई। तकरीबन ट्राले वाली जितनी नवी मशीनरी आई सारी इस्तेमाल हुई है। सारे चलाए ने। ते बाडी तले चलाए ने कंटेनर तले चलाए ने? नहीं बाड़ी तले तो फटे तले। अच्छा अच्छा तुसा प्राइवेट ड्राइवरी भी की है, हुण तुहानू 4 साल हो गए अपनी गड्डियां भी रखी पे हो, तुसा के रिजल्ट कढ़े अपनी गड्डी रोज दिहाड़ी कैसे अपनी गड्डी लैके बंदा कामयाब हो सकता है? अल्हम्दुलिल्लाह क्यों नहीं हो सकता। अच्छा अपने रोजगार का अपना ही मजा। हाँ ये तो है। तो अपनी गड्डी लैन वास्ते सब तो जी मेन अपनी रोज गड्डी लैके सब तो जो मेन चीज़ है वो केड़ी चीज़ है बंदा रखनी चाहिए तो बंदा कामयाब होता है? सब तो पहले नुकसान पहले ज़हन च रखो, नुकसान तो अल्लाह की तरफों आना ही आना। नुकसान बर्दाश्त नहीं होना तो फायदा नहीं होना। बात गड्डी लगी नहीं है, बात गड्डी लैन का कोई मकसद ही नहीं है। बिल्कुल। तो दूसरा जो पार्टनरशिप तो तुसा गड्डी रखी है तुसा के नतीजा कढ़िया है बंदा कामयाब होता है? पार्टनरशिप तो नहीं कामयाब होना, मुश्किल है। भाई ना रिश्तेदारी नहीं चलनी, दूसरे बंदे नाल चलनी नहीं। बिल्कुल ये गड्डी उस्ताद होने की गल जबरदस्त है वाकई। जी भईवाल कोई बंदा वेखो 100 चो एक आध होवे तो जोड़ा कामयाब हो वने, नहीं तो भईवाली वाला कोई कामयाब नहीं होता। खास तो नवे बंदे तो कामयाब होंगे नहीं, पुराना बंदा चलो वाती साहब है उन्होंने पता होता बेनुकसान होंगे। तो अच्छा उस्ताद जी तुसा हुण ये गड्डी कितना की ली है? ये गड्डी अल्लाह ने हुक्म नाल 20 लाख रुपए की ली है। अच्छा हाँ वह तो बड़े जायज़ लेने है। बस अल्हम्दुलिल्लाह। नेट कैश लेने? नहीं 2 महीने टाइम है, टोटल 2 लाख रुपए ने टाइम में 18 कैश देता। अच्छा बात इन समय नेट कैश? हाँ कैश हो गया। तो इस हुण तुसा किदे किदे चल रहे हो? इस दे असी ज़्यादातर GT रोड ते चलते हैं। नहीं यानी कि केड़े एरिया दे चल रहे? लाहौर तो पिंडी पिशोर अच्छा और स्वाद चकदरा भी आने। अच्छा इधे हुण तुसा के शे लाए? ये मूंगफली लेके आए हैं। इधर वापसी खाली जा रहे हो? वापसी खाली, बस कोई चीज़ नहीं मिली, बस चलो खाली। चलो ये तुसा कदों तुस निकले है? ये असी समझो उस हिसाब ने कल निकले पे हैं। अच्छा आज खाली शामी तकरीबन 9-10 बजे निकले हैं और लाग वाली बने हैं। ते उत्थों तुसा जिथे लोड कीते उत्थों तुहाडा के किराया आई पिया? 35,000। ये फतेह जंग लोड कीते? नहीं ये कमड़ियाल तो लोड है। ओहो मेरे नैका दा शहर कमड़ियाल है जिहदी गड्डी मैं चला रही हूँ, मेरे नैक कमड़ियाल हैं ते अच्छा उत्थों तुहाडा 35,000 किराया वजन कितना आई? वजन तकरीबन 100-105 मान। अच्छा 100-105 मान। तो तुहाडा 35,000 किराया गड्डी कितना खर्चा कर गई थी? तकरीबन टोल प्लाजे रोटी खर्चा डीजल चलान सब कुछ पा के 15 तो 14-15 आज 16,000 इस तो नहीं जानी। अच्छा माशाल्लाह यानी कि 24 घंटे का तुहानू तकरीबन 15-16,000 रुपये बचत है? अल्लाह ने हुक्म नाल इंशाल्लाह खैर करिए नाल जावे इतने पैसे बचते ने गाड़ी में। अच्छा उस्ताद जी तुसा हुण अपनी गड्डी ज़्यादा लैके अगे तुहाडी भईवाली आई, तुसा हुण ये भी चाइना की गड्डी ये गड्डी लैके महीने के तकरीबन कितने पैसे कमा रहे हो सो? रूटीन गाड़ी ठीक मजदूरी करे बंदा मजदूरी कराना लावे। पिछले महीने ने बचो 2,60,000 रुपए। नया करो जी, मजाक तो लाओ, काफ़ी गाड़ी में पड़ी है अभी भी। अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह दोस्तों। लाहौर से
पिंडी आगे नहीं आए। अच्छा ये साढ़े जेडे बिरा फैन दोस्त है कमेंट्स करेंगे कि यार इस तरह इतनी बचत नहीं है भाई मैं गड्डी लेके बिरा कमेंट्स करेंगे यार मैं गड्डी लाई तो फेल हो गया तो तुसा माशाल्लाह अपनी ड्राइवर गड्डी लैके छोटी गड्डी लैके ते 2.5 लाख तक बचत तो सके थे अल्लाह इंशाल्लाह। अच्छा ये ज़्यादा कैश लोड की इतने ज़्यादा हल्का फुल्का समान ही होना। अच्छा हाँ वाह जी वाह फिर नौकर लिया सा पता सीमेंट सरिया हो गया खाद भी हो गया यही होना। अच्छा साढ़े जेडे बिरा इन गड्डियां लैने दे शौकीन हैं पे उन्होंने तुसा के मशवरा देना चाहो गड्डी लेनी चाहिए या केड़ी लेनी चाहिए? मैं तो कहना 40 लाख रुपए वाली भी गड्डी कैंसो 8,000 तो बचत नहीं आनी तो 20 लाख रुपए वाली भी कैंसो तो 5 तो 7,000 रुपए इसने मामूली बचत है। हाँ दिन दी वाह जी वाह वाह ज़बरदस्त है। लीटर तो 13 किलोमीटर नहीं एवरेज देनी है। अच्छा हाँ लोड तले खाली तले 15 पहुँच जानी ये तो जी शाहजोर इस तरह ही है शाहजोर ने बराबर खर्चा। वाह जी वाह ज़बरदस्त। ऐसे मास्टर गड्डी वैसे रोज़ है वैसे गड्डी कैसे पैदार है? रोज़ ही पैदार है। अच्छा फिर रोज़ सोच समझ की मजदूरी करो तो ठीक है। चलो अल्लाह खैर करे। और कोई पैगाम देना चाहो साढ़े जेडे बिरा इन पे ड्राइवरी करने पे प्रदेश है या पाकिस्तान है या किसी किस्म के अपना रोजगार बनाना उस चीज एक नहीं है। अच्छा हाँ माली ताकत नहीं है फिर तो तुम्हें पता मजदूरी तो करनी है। मजदूरी बगैर सिस्टम नहीं चल रहा। चलो अल्लाह खैर करे। बड़ी मेहरबानी साजी अल्लाह पाक तुम खुश रखे। दोस्तों उस्ताद और मैं शुक्रिया अदा करसा कि इन्हें सन टाइम भी तो मोटरवे ते खलोते असे एक तो गर्मी बड़ी है तो मेरी ये रिक्वेस्ट है हूँ वेख लो भाई गर्मी मैं इतना पसीने करता चैनल मेरा ज़रूर सब्सक्राइब कर देना है तो ओके अल्लाह हाफिज़ दुआवां याद रखे मिल सुनना वीडियो।